और ये छोटे छोटे सुराख हैं इसके अंदर डॉट से बने हुए। और ये दूसरी बड़ी सॉफ्ट सी सिलिकॉन टाइप की नाक में लगाने के लिए। ये देखें, ये उतर भी जाता है, वॉशेबल है। इसको अब उतार के यानी कि दो वगैरह के दोबारा फिर लगा सकते हैं इसमें, और दोबारा इसमें लग जाता है। तो ये जिस तरह लाहौर में आजकल फ़िज़ा बनी हुई है उसमें भी यूज़ हो सकता है, एयर प्योरीफायर। और दूसरा जो सांस बंद होती है जिन लोगों की सोते हुए, तो उसमें भी ये काम आ सकता है। ओके जी, थैंक यू।